सुजल जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर सुजल, कोई आपको बार बार कॉल कर रहा है पर आप कॉल नहीं उठा पा रहे हैं। प्लीज़ एक बार कॉल उठाकर बात कीजिए। मिस्टर सुजल जी, कोई आपको कॉल किया जा रहा है, प्लीज़ कॉल उठाएं और बात करें। सुजल जी, आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन है, प्लीज़ कॉल उठाइए और बात कीजिए। रिंगटोन आ रहा जी। सुजल जी, कौन उठाएगा? आप ही तो उठाएगा। प्लीज़ कोई उठा लेगा, उससे पहले आप कॉल उठाकर बात करें और जानें कि आपका गर्लफ्रेंड का कॉल आ रहा है क्या। तो सुजल जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर सुजल प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर सुजल आपका कॉल आ रहा है।